हेलो दोस्तों एंड वेलकम टू माय चैनल फोन नेक्स्ट। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे पबजी मोबाइल के ऊपर बात करने वाला हूं जो कि उसके साउंड से रिलेटेड है। दोस्तों बहुत सारे यूज़र एक प्रॉब्लम फेस करते हैं और वो प्रॉब्लम का नाम है 3D स्टेरियो साउंड और इसे हम मोनो साउंड भी बोलते हैं। दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है कि जब हम पबजी मोबाइल प्ले करते हैं तो कुछ साउंड्स ऐसे होते हैं जो डायरेक्शन से आ रहे होते हैं, हमें उसी डायरेक्शन के ईयरफोन्स में, मेरा मतलब है अगर लेफ़्ट से कोई हमारा एनिमी आ रहा है तो हमें लेफ़्ट में वॉइस आए और राइट से कोई एनिमी आ रहा है तो हमें राइट में वॉइस आए। बट कुछ फ़ोन्स में ऐसा होता है कि हमें ये सब पता नहीं लग पाता है, इसलिए हम एनिमी की एग्जैक्ट लोकेशन पता नहीं लगा पाते हैं। दोस्तों मेरे फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम हो रही थी। मेरे को बहुत रिसर्च करने के बाद पता लगा कि इससे 3D स्टेरियो साउंड और आप उसे मोनो साउंड बोल सकते हैं, जो कि हमारी जो 3D वॉइस होती है उसे कंबाइन कर देता है। तो दोस्तों इसका सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहें। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि इसका सॉल्यूशन क्या है और इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों जब आप पबजी मोबाइल प्ले करें तो आप पहले ये सेटिंग करने से पहले आप पबजी मोबाइल प्ले करें। अगर जिन यूज़र्स को वो प्रॉब्लम फेस हो रही है, जो मैंने जैसे आपको बताया है कि भाई लेफ्ट से अगर एनिमी आ रहा है तो हमें लेफ्ट ईयर में वॉइस नहीं आ रही और राइट से आ रहा है तो राइट में नहीं आ रही, हमें दोनों एक साथ आ रही है, तो इससे हमें एग्जैक्ट लोकेशन पता नहीं लग पा रही है। तो जो मैं आपको सेटिंग बता रहा हूँ वो सब करने के बाद आप फिर से पबजी मोबाइल प्ले करके देखें और आपको अगर इंप्रूवमेंट दिखती है तो ये वीडियो शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना होगा। सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग पे जाना होगा। आप अपनी सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पे फाइंड करना होगा एक्सेसिबिलिटी। एक्सेसिबिलिटी फाइंड करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन नीचे करना होगा और यहाँ पे लिखा होगा मोनो ऑडियो कंबाइन चैनल व्हेन प्लेइंग ऑडियो। दोस्तों ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका होगा ऑन, तो आपको बस यहाँ पे सिंपली ऑफ करना है। बस आपका फ़ोन 3D स्टेरियो साउंड सपोर्ट करेगा। तो आप जाइए बस अपनी पबजी मोबाइल प्ले करके देखिए, और अगर आपको साउंड फील हो रहा है कि यस हमारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमें मिल गया है तो दोस्तों कमेंट करना ना भूलें।